तो अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स। तो आज हम ब्लॉग शुरू कर रहे हैं। चलो फ्रेंड्स, ये हमारी बहन शरारती टोपी पहन ली है और ये शरारती होगा ये यार। और फ्रेंड्स, ये चावल खाने लग गई है टिड़की। उस दिन पराठा खा रही थी टिड़की, का अब चावल खाने लग गई है। पता नहीं क्या है यार ये बहन को। तो ये देखिए मेरा भाई एस्ट्रोनॉट लेके आ गया जो चांद पे जाता है। कितना प्यारा है, क्यूट सा है, प्यारा सा। तो गाइस, मैं अपनी बहन के लिए खिलौने लेकर आ रहा हूँ। ये मेरी बहन की बिल्ली और ये मेरा हेलीकॉप्टर। मेरी बहन की बिल्ली और मेरा हेलीकॉप्टर। मैं आपको अपनी बहन की बिल्ली दिखाता हूँ। ये देखिए, ये एस्ट्रोनॉट। तो ये देखें गाइस, ये हेलीकॉप्टर और ये एस्ट्रोनॉट और मेरी ये देखो, और मेरा एस्ट्रोनॉट। कितना क्यूट है यार हेलीकॉप्टर एस्ट्रोनॉट। और ये फ्रेंड्स, ये रेजर है, रेजर नहीं है, छोटी छोटी रेजर। और ये मेरी बहन ने बिल्ली का एक आधा कान खा लिया। और गाइस, अभी मेरा भाई खाना दे रहा है। तो फ्रेंड्स, मैं पानी ले रहा हूँ। फ्रेंड्स, मैं पानी डाल रहा हूँ ताकि अब मैं भूनूंगा। फ्रेंड्स, इसमें थोड़ा कम पानी डलता है। अगर तो फ्रेंड्स, ये फ्रेंड्स कमेंट में बताइएगा मैं कैसा लग रहा हूँ। तो फ्रेंड्स, मैं ये घूमने लग गया हूँ। मेरा भाई टर्की में चला गया। फ्रेंड्स मैं अभी ढूंढ रहा हूँ और ये मेरी अम्मा ने पानी डाला। और फ्रेंड, मैं इन लोगों को खाना दूंगा। और
intervention, divine intervention.